जय जगन्नाथ। आम ओडिया गोटे लोक कथा अच्छी छोट सापर विष टाण से भाया टाण विष थी गोटे छोटिया सापटा आज आपकी आसी जोटा कि हूँ रोबोट ब्रांड RBED 2310 ड्रिल मशीन। आसतु ए अनबॉक्सिंग करवा देखा मशीन केमती रोचे आ सागर कौन एक्सट्रा एक्सेसरीज मिलूँ कौन केमती फीचर रोचे मशीन रे। मशीन सागर आप गोटे चाबी पाइबे, गोटे यूजर मैनुअल पाइबे और ये आसीगला आमर ड्रिल मशीन जहाँकि 10 mm रो 550 वाट मशीन मशीन सागर गोटे 2 मीटर कपर वायर रोचे जोटा कि बहुत भल क्वालिटी भी अच्छी। मशीन टी नो लोड स्पीड रो 2600 RPM 10 mm मशीन और बहुत ही हल्का मशीन होता हेतु आप घरे भी यूज करेंगे। जदि आप काठ कम भी करुँच मशीन टी आपंपाई भी बहुत भल मशीन हम जहाँकि बहुत लंग लास्टिंग भी रही। मशीन टी RPM रोचे 2600 RPM बहुत ही सुंदर बहुत ही हेवी क्वालिटी मशीन टी आप मशीन रेट विषय जानवाई चाहते कि या विषय कौन अधिक तथ्य जानवाई चाहते कि मशीन टी निजर करने चाहते तेज आम तले स्क्रीन दिया जाए आम नंबर जोगाजोग करूँ। आउ गोटे कथा जदि आप यूट्यूब चैनल को आउ इंस्टाग्राम को फॉलो लाइक और शेयर करते आपको मशीन सागर गोटे 13 पीस बीट सेट संपूर्ण फ्री रे रहिबो।